ब्रेकिंग न्यूज, सीएमओ कार्यालय में एसएमओ साहब भरते नजर आए खर्राटे। कानपुर देहात जनपद के सीएमओ कार्यालय के एसएमओ कुलदीप तोमर अपने दफ्तर के कक्ष 6 में कुछ इस तरह से काम करते नजर आए, जहां उनके कार्यालय के दरवाजे पर मास्क लगाकर ही प्रवेश करें और धूम्रपान निषेध की अपील छपी देखी। लेकिन साहब तो खुद ना तो मास्क लगाए थे दिखे और कुर्सी पर बैठकर खर्राटे भरते नजर आए। सामने अब देखना यह है कि अधिकारी इस मामले में कितना संज्ञान लेते हैं और इन पर इस दायित्वपूर्ण भरे कार्यों का कितना असर होगा। जबकि जनपद में गांव-गांव बुखार से लोग पीड़ित नजर आ रहे हैं, लेकिन साहब की कार्यशैली इस तरह देखने को सामने नजर आई। दर्पण का न्यूज़ 24 लाइव टीवी चैनल के साथ देखे हमारे संवाददाता वीरेंद्र सिंह सेंगर की खास रिपोर्ट।